असल मैं हूँ आप देख रहे हैं मेरे साथ आज तक चलते हैं परबनी जिले की सबसे बड़ी और खास खबर की परबनी जिले के पालम तालुके के खड़ी गांव का एक वाकया है यहाँ पर जिस तरह से एक इंसिडेंट हो गया था बाविस मार्च 2024 दो को दोपहर में तीन बजे के दरमियान जो इंसिडेंट यहाँ पर हो गया था जिसमें एक आरोप लगाया गया है पंडित किशन राव बेमड़े जिनकी उम्र तिरहत्तर साल बताई जा रही है जो परभनी जिले के पालम के, के खड़ी गांव के रहने वाले हैं इन्होंने अपने खेत को लेकर एक आरोप लगाया है कि ये 22 मार्च 2024 दो को दोपहर में तीन बजे के दरमियान कोर्ट के स्टैम कोर्ट के कुछ डॉक्यूमेंट्स है जो जराक्स लेकर वकील साहब को देने के लिए जा रहे थे उस वक्त तो तीन बजे के टाइम पर शंकर किशन बेमड़े उसी के साथ में कृष्णा गोविंद नलवाड़ जीजाराम गोविंद नलवाड़ उसी के साथ में गोविंद पांडुरंग नलवाड़ ये सभी इनके साथ में और एक जो पांचवा व्यक्ति है रामकिशन में ये वनभुजवाड़ी के रहने वाले इन पांचों ने मिलकर संगन करके जिस तरह से ये कहा है कि पंडित किशन राव बेमड़े इनसे कहा कि हम पर बार बार केस कर रहे हैं और बार बार केस करने की वजह से आज जो गुना दाखिल किया है आज जो पुलिस को केस किया है ये केस वापस लो उसी में उनका वाद विवाद हो गया और पंडित राव को जिस तरह से पंडित किशन राव बेमड़े को लातो बुक्की से और थप्पड़ से मारना शुरू किया और मारने के बाद में उनको जिस तरह से मारने की कोशिश की धमकी भी दी गई है, जानते है इस किस तरह की पंडित, किशन, इन्होंने दी है और क्या वाकया इनके साथ हुआ था खुद इन्होंने बताया है ये परमणी शहर के सामान्य अस्पताल में एडमिट थे इन्हें छुट्टी मिल चुकी है लेकिन ये जब गांव को जाएंगे तो इनके साथ में इन तमाम लोगों ने किसी तरह की हाथापाई नहीं करना नहीं करना चाहिए इनके इन्हें धमकाना नहीं चाहिए इनका नुकसान नहीं करना चाहिए इसी डर से ये पर बनी आज तक के पूरी टीम को इन्होंने कॉल किया और कॉल करने के बाद में यह कहा कि हमें ये न्यूज़ लगाना है और जिस तरह से इन्होंने प्रतिक्रिया दी है आइए जानते हैं इन्होंने किस तरह की प्रतिक्रिया इस वक्त दी है और क्या मांग इन्होंने प्रशासन से की है खुद इन्हीं की जबानी मी पंडित किशन राव भेमड़े रहा खड़ी तालुका मी पारंगा माझ्या माझी गंगाखेडमध्ये तारीख होती कोर्टाची माझा शेतीचे वाद चालू आहे गावामध्ये सर्वे नंबर तीस मध्ये आमच्या विरोध विरोधकांनी वांद्याच्या शेतामध्ये रोजगार हमी योजनेची विहीर खोदली होती बिगर मजुराची ती विहीर खोदल्यामुळं मशीननं खोदल्यामुळं मी त्या विहिरीचं तक्रार दिली होती त्या तक्रारीच्या संदर्भामध्ये माझी तारीख गंगाखेडमध्ये होती त्या तारीखेड मी गंगाखेड आलो हो असताना त्या ज लोकांनी मला गंगाखेडच्या पुढे कोर्टाच्या पुढं आवारामध्ये मला सगळे गोविंद पांडुरंग नरवाड कृष्णा गोविंद नरवाड जिजाराम गोविंद नरवाड शंकर किशनराव भेंबे रामकिशन तुकाराम येवे राहणार वनुभूतवाडी ह्या लोकांनी गाठून मला मारहाण केली मुक्का मार दिला माझ्या खिशातील पैसे कापूस विक्री केलेले पैसे माझे त्यांनी खिशातून काढून घेतले आणि मला मी माझा भाऊ म्हणला मी पोलीस खात्यात आहे माझं कोणी काही करू शकत नाही मला धमक्या दिला जीवे महाराजची धमकी दिली तू कसा गाव गेले तो मला यांचा तीन वर्षापासून सारखा त्रास चालू आहे शासनाने ह्या गंभीर गुन्ह्याची दखल घेऊन मला न्याय द्यावा ही माझी सरकारला विनंती आहे आणि ते मला जीवे मारण्याची धमकी आहे माझ्या जीवीचा धोका आहे आम्ही आणि माझी पत्नी आम्ही दोघे शेतात राहतो शेता मी शेतात राहतो मला आम्ही शेतामध्येच राहून धंदा करतो याची सरकारने माझी दखल घेऊन मला या गुंडापासून वाचवण्याचा प्रयत्न करून त्याला कडक शासन करा घेऊन स्टेशनला एफ गुन्हा दाखल केलेला पोलिस स्टेशन पोलीस मध्ये आले होते सरकारी हॉस्पिटल परभणीमध्ये पोलीस आले होते त्यांना मी जॉब दिलेला आहे

परभनी आज तक के ज़िला प्रतिनिधि सैयद मोबिन सैयद इस्माइल परभनी आज तक के परभनी शहर प्रतिनिधि शेख सद्दाम शेख निज़ाम ट्वेंटी फोर बाई सेवन माजा महाराष्ट्र न्यूज़ चैनल के परभनी जिला प्रतिनिधि शमीम खान पठान इन्होंने मिलकर मैं हूँ सैयद अखिल आप देखते रहिए मेरे साथ परभनी आज तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाए उसी के साथ आप हमारे चैनल को लाइक करें शेयर करें और कॉमेंट करना ना भूलें आप हमें फेसबुक ट्विटर इंस्टाग्राम टेलीग्राम व्हाट्सअप और यूट्यूब पर भी फॉलो कर सकते हैं मुझे दीजिए इजाज़त जय हिंद